एक बार कैमरे में बोल दो जो आप बोल रहे थे। मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई, आप फिर भी चार्ज कर रहे हो मेरे को, बताइए। पेमेंट वाले लिया पूरा और काम नहीं किया हमारा। सो ये वीडियो बनाने का मेरा बिल्कुल भी मूड नहीं था, बट ड्यू टू सम सर्कमस्टांसेस मेरे को ये वीडियो बनानी पड़ रही है। आज मेरा जिंदगी का सबसे भसड़ वाला दिन बोलते हैं ना जो, वो था। सो बात क्या हुई मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो यार आजकल के मैकेनिक्स को पहली बात तो कुछ आइडिया नहीं रहता, एंड ऊपर से आजकल बहुत धड़ल्ले से ये बिज़नेस बढ़ रहा है। बिकॉज़ कोई गाड़ी किसी मैकेनिक के पास जाती है रिपेयर होने के लिए, तो अगर उसमें थोड़ा सा काम हो रहा है कि अगर आधे घंटे का काम है, 45 मिनट्स का काम है, तो करते क्या है वो बाइक को खोल देते हैं, साइड में रख देते हैं। दूसरी गाड़ी आई, उसको खोल दिया, उसको साइड में रख दिया, एंड वो यही 40-45 मिनट्स का काम 4-5 घंटे में करते हैं। सब यही करते हैं, ठीक है। लेकिन आप मेरी सिचुएशन जानिए। अब मैं आपको बताता हूँ क्या हुआ। सोचिए कि अगर आप अपनी गाड़ी में कुछ खराबी आ रही है, आप उसका काम करवाने जा रहे हैं, आपने गाड़ी छोड़ी शॉप में, एंड उसके बाद आप जब वापस लेने आते हैं वो गाड़ी, तो आपको सेम वैसी दिखती है, उसमें कोई कुछ चेंजेस ही नहीं है कि हाँ सही हुआ है, ख़राब हुआ है। तो आप एक बात बताइए, आप पैसे दे देंगे उसको? तो जो मेजर चीज़ें होती हैं आपकी बाइक में, जैसे चेन सेट, कोन सेट, आपका व्हील हो गया, अलॉय हो गया, ठीक है, आपका सस्पेंशन हो गया, अगर ये आपके बाइक में काम नहीं कर रहे हैं तो फिर फ़ायदा ही क्या बाइक चलाने का? मतलब जो मज़ा है बाइक चलाने का वो आएगा ही कहाँ मज़ा, ठीक है। तो मेरा भी यही एक इशू था। मैं डील कर रहा था सस्पेंशंस के थ्रू, लाइक टी होता है जो, जिसमें सस्पेंशन ऐड होते हैं। मतलब अगर जो टेक्निकल बंदा नहीं है तो मैं एक मिनट रुको। ये काम कर जाएगा, ठीक है। तो ये व्हील है और ये आप सोच लीजिए ये इसके सस्पेंशन है, फ्रंट सस्पेंशन, और ये व्हील ऐसे लगता है ये, ठीक है। तो हो क्या रहा था, जो यहाँ अटैच होता है हैंडल से, वो उसको टी बोलते हैं। और जो बाइक वाइक चलाता है ज़्यादातर उसे पता होगा टी क्या होता है। तो वो कह रहे थे कि टी ख़राब है, कोन सेट ख़राब है, उसको चेंज करना पड़ेगा तब आपकी बाइक सही हो जाएगी। बेसिकली मेरी बाइक ऐसे चल रही थी, थोड़ी सी मतलब एक हाथ पे प्रेशर पड़ रहा था बहुत चलाते हुए, तो इस वजह से। तो भाई आगे की स्टोरी आप देखो। तो ये रही मेरी गाड़ी। और क्या, तो गाइस ये मैंने सुबह बाइक छोड़ी थी। दिस इज़ मेहताज ऑटो पॉइंट, ठीक है। एंड ये गाड़ी में कुछ काम नहीं हुआ है अभी तक। सुबह मैंने अलाइनमेंट के लिए दिया था ये, तो आप देख सकते हैं जैसे अलाइनमेंट इसका सीधा नहीं हुआ है, बट इसका चार्ज लगा है, ठीक है गाइस। तो मैं इस शॉप में आ रखा था सुबह से, इन्होंने बहुत परेशान किया है। एंड एवरीवन हु इज़ इन देहरादून वो प्लीज़ इस जगह मत आइए। ये है आसपास उधर, यहाँ के आसपास है ये जो बजाज ऑटो पॉइंट है, इसके आसपास है ये वाली चीज़ें। तो ये चार्ज तो ले रहे हैं हमसे पूरा, देखते हैं आगे क्या होता है। अभी इधर ही आ रखे हैं, नेगोशिएशन होता है तो ठीक है, मैं आपको बताता हूँ आगे कैसा काम हुआ है। एक बार कैमरे में बोल दो जो आप बोल रहे थे। मेरी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई, आप फिर भी चार्ज कर रहे हो मेरे को, बताइए। काम के चार्ज कर रहे हैं भैया, बताना। हाँ, काम के लेबर चार्ज आपने लिखा है, ये देखिए। वो आएंगे अभी भाई साहब, उनसे बात ठीक है, 250 चार्जेस इन्होंने लेबर के लिखा है, हम नहीं कर सकते, वो दे दिया। हाँ बिल्कुल।
ठीक है। तो ये हमसे अलाइनमेंट के चार्ज ले रहे हैं, जो कि मतलब सही हुई नहीं है बाइक। ये वाली बाइक है, मैंने सुबह से छोड़ी हुई है, कम से कम हमें 5 घंटे हो चुके हैं इधर, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप कौन सा है ये। सो देखा भाई लोग आपने कैसे कैसे ये सीन होता है। मतलब जिस चीज़ के लिए तुम आए हो वो प्रॉब्लम तुम्हारी सॉल्व ही नहीं है एंड तुमसे मनी लिया जा रहा है एक्स्ट्रा भी क्या पता नहीं। अब वही बता सकते हैं कि उन्होंने अलाइन किया है वो या नहीं, अलाइनमेंट किया है नहीं किया है। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिए, जो उसका टी खराब, मेरे को मैकेनिक बोलता है टी खराब है। जब उसका टी खराब है, जो समझ गए होंगे आप क्या होता है टी, ठीक है। तो जिस पर शॉकर रॉड फिट होती है उसे कहते हैं टी। तो जब टी खराब है तो उसको अलाइनमेंट कराने का फ़ायदा क्या है। मेरे को मैकेनिक ने कहा कि इसका टी खराब है, फिर भी उसने अलाइनमेंट करा दिया एंड फिर ठीक ठाक करके वो बोलता है कि इसका ये पूरा बेकार हो रखा है तो आपको ये चेंज कराना पड़ेगा। एंड प्लस जो आपका टाइम वेस्ट हुआ है, क्योंकि मैं उधर ही बैठा हुआ था, मैं सुबह चले गया था, मेरा प्लान था घूमने फिरने का, बिकॉज मैं जॉब करता हूँ यार, तो मेरे को बहुत कम टाइम मिलता है वैसे भी घूमने फिरने का। तो मैं जा रखा था, लेकिन मैंने कहा चलो यार 1 घंटा बोल रहा है, 2 घंटा बोल रहा है, काम करवा के वापस चल लेंगे, मतलब कहीं घूमने फिरने निकल जाएंगे। बट ये हो गया सीन। सो मैं बता देता हूँ मैंने कौन सी शॉप से कराया था। जो दिलाराम चौक है देहरादून में, जो राजपुर रोड की तरफ जाता है, उधर दिलाराम चौक पड़ता है, उसके आगे बहुत सारे मैकेनिक्स की दुकान है, कार वाले, बाइक वाले, जो KTM शोरूम से या बजाज शोरूम से जो पहले पड़ते हैं। यहाँ गया था मैं और मेरा बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस रहा सच्ची में। मैं किसी को एडवाइस नहीं करूँगा उधर जाने की, ये जस्ट गुस्से से नहीं है, बट मैंने एक्सपीरियंस की हैं ये चीज़ें। तो 2-3 लोग और आए थे कि भैया आपने तो क्लच प्लेट चेंज की थी मेरी बाइक की 3 दिन पहले ही, वो दोबारा ख़राब हो रही है। तो ऐसे एक्सपीरियंस किया है मैंने। तो जो भी बंदे देहरादून में हैं वो देख लीजिए, अगर आपको करवाना है तो अच्छी जगह से करवाइए, ठीक है। शोरूम के ओरिजिनल पार्ट्स लीजिए और बाहर से करवाइए, लेकिन कोई जान पहचान का हो उसी से कर। एंड अ क्विक अपडेट इन दिस चैनल, मैं बाइक अपनी ले जा रहा हूँ दिल्ली, गुड़गांव, वहाँ के व्लॉग्स आएंगे, इसीलिए मैं इतना काम करवा रहा था बाइक पे कि बाइक पूरी सही हो जाए मेरी, तभी मैं देहरादून से निकालूँ। बट एक्सपीरियंस देख रहे हो, मतलब जो प्लान करते हैं वो होता नहीं है। एंड मैं बॉदर नहीं कर रहा हूँ कि मैंने पैसे उसको, वो पैसे ज़्यादा मांग रहा था, बट यार इट्स अ वेस्ट ऑफ मनी, ठीक है, टाइम। और जो तुम बहस में उलझते हो ना शॉपकीपर से कि नहीं अपना पॉइंट प्रूव करते हो, लेकिन शॉपकीपर अपना पॉइंट पे रहता है। ऐसे हज़ारों कस्टमर आते होंगे, जैसे मैं फ्रस्ट्रेटेड था आज। तो इस फ्रस्ट्रेशन से बचने के लिए पहली बात तो आपको पता ही है, ऐसी शॉप्स में जाइए ही मत। पहली बात तो जब बड़ा काम हुए तो कोई अपना जानने वाला है या शोरूम में कोई जानने वाला है तो उससे करवाइए, ठीक है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मैं ये चाहता हूँ कि आप लोग, जिस प्रॉब्लम में मैं फंसता हूँ उस प्रॉब्लम में आप ना फंसे, इसलिए मैं शेयर करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन। तो अच्छी लगी हो इन्फॉर्मेशन तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। एंड आगे बहुत अच्छे अच्छे ब्लॉग्स आने वाले हैं दिल्ली विल्ली के, एंड देहरादून के भी आएंगे, तो वो भी देख लेना।